दुनिया का सबसे खतरनाक पौधा जिसे छू लेना मौत के बराबर हो सकता है। इसका नाम है गिम्पी गिम्पी प्लांट। ऑस्ट्रेलिया का एक ऐसा प्लांट जिसके पत्ते छू जाने पर ऐसा लगता है जैसे कोई गर्म लोहा जला रहा हो। इस पौधे के पत्ते और दांतीले बाल इतने जहरीले होते हैं कि सिर्फ हल्के से कांटेक्ट से भी इंसान हॉस्पिटल पहुंच सकता है। दर्द का असर कई महीनों तक रहता है और कई लोगों ने इसके कांटेक्ट के बाद सुसाइड तक कर लिया है। इसीलिए इसे सुसाइड प्लांट भी कहा जाता है। नेचर कभी कभी कितना खतरनाक हो सकता है सोचो ज़रा। क्या तुम इस पौधे को छूने की हिम्मत रखते हो? कमेंट करो यस और नो, और ऐसे ही डेडली फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना।